क्या होगा अगर लैम्बोर्गिनी फरारी जैसे एक्सपेंसिव कार्स का क्रैश टेस्ट कराएं? इस वीडियो में हम देखेंगे इनका सेफ्टी रेटिंग कितना है, क्या ये हमारी जान बचा सकते हैं या सिर्फ शो ऑफ के लिए बने हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी मेरी तरह इंडिया को सच्चे दिल से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर करिए। नंबर 3, लैम्बोर्गिनी मर्सिएलागो। जब 3 करोड़ की लैम्बोर्गिनी का क्रैश टेस्ट कराया गया तो इसे सेफ्टी रेटिंग मिला 5 में से 3 स्टार। नंबर 2, रेंज रोवर वेलार। जब 75 लाख के रेंज रोवर का क्रैश टेस्ट कराया गया तो इसे मिले 5 में से 5 स्टार्स। नंबर 1, मर्सिडीज SLG AMG। जब 2 करोड़ 70 लाख की मर्सिडीज का क्रैश टेस्ट कराया गया तो इसका परफॉर्मेंस लाजवाब था, इसे मिले 5 में से 5 स्टार्स। तो गाइज वैसे आपकी फेवरेट कार कौन सी है, कमेंट में जरूर बताएं।